तरीका होता है, आप पियर्स साबुन लो, उसको ग्रेट करो 2 चम्मच के जितना, 1 और 2 चम्मच जितना आपने इसको ग्रेट किया। उसके बाद आप हाइड्रोजन पेरोक्साइड लोगे 20 वॉल्यूम लोगे, क्योंकि 20 वॉल्यूम जो है स्किन के लिए है, इससे ज़्यादा ऊपर सेंसिटिव स्किन वगैरह के लिए काम नहीं करता है। ये डालेंगे हम 4 ढक्कन, 4 ढक्कन डाल के इसको स्पून से आप अच्छे से मिक्स कर दीजिए और 3-4 मिनट के लिए आप इसको छोड़ देंगे ताकि ये मिक्स हो जाए इसमें। लेदर ब्लीच बहुत इजी है करना, इसे आप घर पे आराम से कर सकते हो। और बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है। ब्लीच वगैरह फुल बॉडी ब्लीच करवाते हो बाज़ार में तो कितने चार्जेस लगते हैं, 300-400-500 आराम से लग जाते हैं, हैंड्स एंड लेग्स वगैरह। ये आपका मैक्सिमम 50 रुपीज़ में आप पूरा एरिया कवर कर सकते हो। अब वेट वाइप से पहले हम हैंड्स क्लीन करेंगे, जहाँ एरिया जो हमें ब्लीच करना है। लेदर फॉर्म हो गया हमारा, पूरा पार्ट क्लीन किया। उसके बाद हम एप्लीकेशन करेंगे जैसे नॉर्मली हम ब्लीच की एप्लीकेशन करते हैं। स्मूथ टेक्सचर लगाएंगे, पूरे हाथों पे फैलाएंगे। आप अच्छे से पूरे हाथ की कोटिंग करेंगे। रिमूव करेंगे। आप इसको जैसे नॉर्मल ब्लीच जो होती है आप 15 दिन में एक बार करते हो ना, इसको आप 2 हफ्ते में 2 बार कर सकते हो।